Hey everyone, welcome back to my channel. With this monsoon in full swing, it's essential to adjust our skincare and body care routine to keep ourselves healthy and glowing. So today I'm sharing my top skincare and body care tips for the rainy season. So don't waste any time. Let's get started. You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn the ashes, but only just sometimes inhale. So first of all, I need to show something which is really very essential for our skincare and body care regime. Including this, the hair care also continuously, I am telling to you people, and don't say anything. If you say something about the comment section, you can share, because this is my boa mic. If I can fix over here, it's just falling down. For that reason, I am keeping it like this way. So let's talk about our skincare first, because its increased humidity during the monsoon can make our skin more prone and the oiliness or breakage, break out the skin. So the thing is, there oily skin, sensitive skin and dry skin, each and every skin type need that care full way for the perfect essential things. So first I can choose the cleanser which is very gentle, hydrating our skin, and it's gives some ingredients like aloe vera and chamomile to soothing or hydrate our skin. So first and foremost things I can show you, this the Boroplus aloe vera gel. This is the gel base, and along with the green tea also, it's given that moisturizing non-sticky effect. So, and this is so means price worthy, budget friendly. It's just rupees 360, and per milliliter you can say 1.80 rupees. So I think so it's too much of budget friendly. So this is my first and foremost thing. And you can use another way for Nivea gel body lotion. This is also you can use, like this is totally watery base. Have you seen? It's totally watery base. This is Nivea fresh and healthy gel body lotion. It's also non-sticky and 24 hours hydration given. So these two things, first and foremost things in my skincare regime. And after that, this cleansing fresh me, feeling so refreshing and leave my skin feeling clean and soft effect. So after that, I can go for the toner which can balance our pH mode of our skin and tightening our pores. We can see the open pores and all during this rainy season, including the summer also going through these things. So alcohol free toner base, I always prefer that. This is Dabur Gulabali rose water. I can use this as a toner, and these two bottle I have ordered from that Instamart, I think so, either Instamart or Blinkit, and I can put it with this kind of bottle and just spray from the like this way, and you have seen my face like this. So you can use as a, after given that makeup, and also you can use as a toner base. So this is the rose water, Dabur Gulabali rose water, and it's given 400 ml. That इसका प्राइस कितना यहाँ पे ध्यान हुआ नहीं है शायद. इट्स ऑल स्किन टाइप, मतलब हर एक स्किन टाइप में ये यूज कर सकते हैं. लेटर ऑन आई एम गोइंग टू शेयर विथ यू पीपल दैट मॉइस्चराइजर. मॉइस्चराइजर इज द क्रूशियल पार्ट, बिकॉज ह्यूमिड वेदर वी कैन यूज वेरी लाइट वेट मॉइस्चराइजर अलॉन्ग विथ नॉन ग्रीसी texture, and it's keep our skin hydrate without feeling any heaviness. So I can use this. Acha, Dabur Gulabali, this rupees 129, and it's per 1 ml, it's coming 0.32 paisa. So it's, I think so, price worthy. So after that, I am showing that Vaseline Glutahua Dewy Radiance. This is also a serum in lotion base, Glutahua that glow along with the Hyaluron and Niceramide. So these two have given such a good effect for sensitive skin or open pores or any pimple based skin. So it's given that, and along with the vitamin C also. I also use at the night time that Glutahua Flawless Glow, that is with pro retinal oil along with the Hyaluronic, along with vitamin C. It's also non-sticky base. So ये हम नाइट टाइम में यूज कर लेते हैं जस्ट बिकॉज इसमें रेटिनल ऑयल है, और ये आपका Niceramide है तो इसको हम दिन में यूज कर लेते हैं. ये हम बहुत टाइम अपने वीडियो में शो किए, आप लोगों को अमेजोन प्रोडक्ट का लिंक भी दिए, तो आप लोग इसमें से जान सकते हो कि कितना प्राइस है. वैसे यहाँ पे लिखा हुआ है 300, अभी मार्केट प्राइस क्या है वो आप लोग एक बार अमेजोन में चेक कर लेना. टुडेज आई एम शेयरिंग हाउ मच प्रोडक्ट एंड रिव्यू. दिस इज ऑन द बेस ऑफ द ट्रेंडिंग मेकअप फॉर 2024 सीरीज, बिकॉज दिस ईयर ट्रेंडिंग मेकअप सीरीज में लॉरियल का बहुत कुछ लॉन्च हुआ है. फिर उसके साथ साथ एक ब्लू टाइप ऑफ इफेक्ट भी दिया गया, जस्ट बिकॉज सन रेज टू मच ऑफ हाई एंड दैट ग्लोबल वार्मिंग गोइंग ऑन. सो फॉर दैट
दिस ईयर जो ट्रेंडिंग मेकअप सीरीज चल रहा है उसमें या तो फिर पर्पल और या तो फिर आपका एक ब्लूई, मतलब ब्लूइश टाइप ऑफ ऐसे मेकअप लुक दिया गया। वैसे नायका में अभी 19th ऑफ जुलाई से डिस्काउंट अवेलेबल है। मेरे पास अमेजोन का लिंक है, हम वही शेयर करेंगे। आप लोग अगर चाहो, दोस पीपल आर विलिंग एंड वेरी फॉन्ड ऑफ अबाउट द नायका, सो दे कैन परचेज फ्रॉम देयर। My next things I can say, I just love this gel based moisturizer because it's keep me whole day hydrate. Now don't forget about your sunscreen, this is very very special about. तो sunscreen का एक shots हम आप लोगों के साथ ready करके share किए थे। ये वाला sunscreen Ponds का है, 55 तो अभी चल ही रहा है, जो SPF 55 है, तो ये Ponds का है। ये पहले थोड़ा सा व्हाइट कास्ट देगा, आफ्टर दैट इट्स टोटली मेल्टिंग। एंड माय फेवरेट फॉर ₹499 लैक्मी 9 to 5 ये वाला सनस्क्रीन, दीज आर द न्यू लॉन्चिंग। ये पूरा आपका 50 SPF 50 का है। एंड आफ्टर दैट अगर उससे भी अच्छा आप लोग रिकमेंडेशन चाहोगे तो मेरे पास और भी एक सनस्क्रीन है, अभी हम दिखा रहे हैं। और एक चीज़ आपको दिखाना चाहेंगे, ये पिलग्रिम का जो है अल्ट्रा मैट सनस्क्रीन SPF 50 का, दिस इज़ अमेजिंग। इसका प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है, तो इफ़ यू पीपल परचेज 700 पड़ा था मुझे, ये आपका 700 है, सो दिस इज़ अमेजिंग। अभी नाउ दिस ईयर आई एम वेरी फॉन्ड ऑफ अबाउट पाल्म एंड पिलग्रिम। प्लम का भी एक सनस्क्रीन हम यूज़ किए थे, जो इंस्टामार्ट से ऑर्डर किए थे, तो उससे मुझे ऑफर मिला था प्लम हालोरोनिक एसिड बेस, ये भी SPF 50 करके है। इसका हर एक रेंज बहुत ही बढ़िया है, ये हम मतलब अपने वेटिंग लिस्ट पे, विश लिस्ट पे चूज करके रख दिए। आफ्टर फिनिशिंग दिस ऑल आई एम गोइंग टू परचेज दैट, बट पिलग्रिम दिस ऑल्सो अमेजिंग, दिस ऑल्सो 700 कॉस्ट आ रहा है, लेकिन टोटली कॉस्ट वर्दी है। आप लोग अगर होल डे चाहो तो ये सनस्क्रीन यूज करके आप देख सकते हो, थोड़ा सा मेडिकेटेड फील आएगा, सो दिस इज अमेजिंग। एंड बाय द वे, इसके बीच हम फिर से स्किप कर रहे हैं जो मेरा मॉइस्चराइजर का पार्ट था, हम तो बॉडी वाला मॉइस्चराइजर दिखा दिए थे, लेकिन हम जो फेस का मॉइस्चराइजर है वो हम नहीं दिखाए थे। इतना गर्मी में जैसे कि पॉन्स सुपर लाइट जेल बेस्ड मॉइस्चराइजर हम अपने मतलब फेस के लिए यूज करते हैं, लाइट थोड़ा सा आ रहा है, दिस वन पॉन्स जेल बेस्ड मॉइस्चराइजर ये हम यूज कर लेते हैं। इसका जो टेक्सचर है, दिस इज गाइस इसका टेक्सचर, जस्ट सी। एंड इसका स्मेल भी एक्वा टाइप ऑफ स्मेल है, एंड गिवन सो सूदिंग, आई एम जस्ट लविंग इट, दिस काइंड ऑफ मॉइस्चराइजर। सो दिस ऑल द पार्ट, ये तो सनस्क्रीन के साथ मॉइस्चराइजर हो गया। एंड और भी एक चीज कुछ लैक्मे का आपको पिलग्रिम का भी दिखाना चाहेंगे। पिलग्रिम का जो है मेरे पास एक लिफ्ट एंड फॉर्म वाला सीरम है, ये आप नाइट टाइम में यूज कर सकते हो, ये वाला सीरम। इसमें आपका जो है, हम दिखा रहे हैं आपको, जेसी बहुत ही ये अच्छा सा एक इफेक्ट देता है, सूदिंग इफेक्ट है, और ये स्किन को लिफ्ट कर देगा, मतलब जो रिंकल्स है ये है, इसको सब आप ओवरकम कर सकते हो। इफ़ यू पीपल वॉन्ट आई कैन मेक द सेपरेट वीडियो अबाउट ऑल द पिलग्रिम प्रोडक्ट, बट टुडे If you people want, I can make that separate video about the Pilgrim product. But today I used to distribute all my knowledge about the skincare and body care during the monsoon season. For that, I have placed these all. And Pilgrim का और भी एक है जो night cream बोला जाता है, ये Pilgrim का है आपका पूरा night cream है, ये night gel cream, ये भी आपका skin में बहुत ही lift देता है। चलिए इसको खोल के दिखा देते हैं। So guys, this one yellow color आपका कुछ turmeric दिखने को मिलेगा, लेकिन इसका effect, ये भी स्मेल एकदम हल्का सा स्मेल देता है, ज़्यादा इसमें स्मेल है नहीं, लेकिन जो आपका स्किन का जो टेक्सचर है वो बहुत ही आपको दिखने को मिलेगा, एकदम से मतलब जो टोन्ड बोला जाता है, टोन्ड स्किन, तो पूरा वैसा ही मतलब आपका टेक्सचर आएगा। इसके साथ साथ हम लोग कभी कभी ट्वाइस इन अ वीक आप अकॉर्डिंग टू योर स्किन वाइज कोई प्योरीफाइंग फेस मास्क भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो जो हम लिए थे वेलाविटा वाला, वेलाविटा का कुछ कलेक्शन हम मार्केट से लिए थे, तो उस टाइम वेलाविटा ऑर्गेनिक जो न्यू एज आयुर्वेदा एक ग्लोई स्क्रब, ये मास्क है, स्क्रब है और क्लिंजर भी है, इसका भी हम दिखा रहे हैं। दिस वन वेलाविटा, ये पिंक कलर का आता है, इसके साथ साथ मुझे एक ब्रश भी मिला है। सो गाइस, इसका अभी हम पैक नहीं ओपन किए, तो इसके साथ आपका ऐसा कुछ उडन आपका ऐसा आएगा, उडन हैंडल वाला ये ब्रश आएगा, तो ये इस टाइप का आप लोग मास्क भी यूज करके देख सकते हो। तो इसके बाद एंड इससे पहले भी हम कुछ मास्क या मतलब हेयर जो स्किन का जो मास्क है वो हम यूज कर चुके हैं। इट्स गिवन सो मतलब डिटॉक्सिफाइंग टाइप ऑफ थिंग्स, सो इट्स डिपेंड आपका कैसा स्किन का टेक्सचर है उस हिसाब से आप यूज कर सकते हो। बाय द वे आई नीड टू मेंशन ओवर हियर, माय स्किन टेक्सचर एज अ सेंसिटिव एंड ये सीजनल बेस चेंज होते ही रहते हैं। सो नाउ लेट्स मूव अबाउट सम बॉडी केयर अलॉन्ग विद द हेयर केयर। सो दिस मॉनसून सीजन वी आर फीलिंग सो अनकम्फर्टेबल एंड स्टिकी लाइक दिस, सो फॉर दैट इसके लिए आई स्टार्ट माई बॉडी केयर रूटीन विद अ रिफ्रेशिंग शावर जेल एंड दैट एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज हैव। सो use that shower gel with the ingredients like tea tree oil, neem and
It's given exfoliate gently and also loofah also there. So with this, that shower gel leaves me that feeling and means so refresh and clean like this way. So let me show that particular few shower gel. If you guys want to take that economical shower gel, not that much of means thoda sa budget friendly, so aap log Zudio ka jo Berry Blast hai, iska smell bahut hi acha hai. This is second time I am you going to use this. To ye hum collect kiye the, ye 233 price ka hai. To this is Berry Blast, ekdam se amazing smell, according to smell and all, it's amazing. This is Zudio Berry Blast shower gel. And आप लोगों को हम बोलना चाहेंगे कि पियर्स का भी आप लोग खरीद सकते हो विद व्हाइट कलर लूफ. इफ अगर आपका मतलब मॉनसून में भी थोड़ा सा स्किन का टेक्सचर ज़्यादा एक्सफोलिएटिंग के वजह से या फिर आपका मतलब फंगलनेस के वजह से थोड़ा सा ड्राई हो जाता है, तो उसमें भी आप लोग ये वाला पियर्स का यूज़ कर सकते हो. ये चीज़ आपका बॉडी का मॉइस्चराइजर का जो पीएच बैलेंस है बिल्कुल पकड़ के रखेगा. तो यू कैन यूज़ दिस थिंग्स ऑल्सो. एंड आफ्टर दैट आई एम गोइंग फॉर नेक्स्ट shower application, that lightweight body lotion to keep our skin hydrate, and choosing my lotion quite absorbing and doesn't leave any greasy residue, so I can use that SPF 50 wala ek body lotion hum use karte hai, aap logo ko dikhana chahenge. So guys, this is Nivea SPF 50 wala. Ye aap matlab moisturizer ke hisab se, isse pehle bhi hum aapko dikhaye wo Nivea ka jo aloe vera wala, us type ka aap body jo moisturizer hai wo bhi use kar sakte ho, ya fir aapko zyada protection chahiye to aap SPF 50 ye Nivea ka use kar sakte ho. While I used to go for स्विमिंग आई कैन यूज दिस मॉइस्चराइजर, इट्स गिवन अमेजिंग इफेक्ट. एंड इससे भी आप अगर कुछ और चाहते हो, जैसे नाइट में आपका बॉडी का थोड़ा सा आप चाहते हो, तो आप वैसलीन का ये लाइट हाइड्रेट ये वाला मॉइस्चराइजर, अमेजिंग गाइज, अमेजिंग. कांट यू बिलीव दैट इट्स गिवन अमेजिंग थिंग्स. आप वैसलीन का ये वाला भी आप यूज कर सकते हो. सो इसके साथ साथ हम जाएंगे आपका कुछ हेयर केयर जो प्रोडक्ट है उसमें. और आप फिट, डोंट फॉरगेट अबाउट योर फिट ड्यूरिंग द मॉनसून, क्योंकि जो फंगल इन्फेक्शन होता है पैरों में तो वो फिट से ही होता है. तो ऑलवेज ट्राई टू यूज़, अगर जिसका पैर में बहुत ज़्यादा स्वेट आता है फिट में, या तो फिर आप लोग जिम जाते हो या तो फिर 9 to 5 जॉब कर लेते हो, तो मतलब पैर में अगर कॉवर शूज़ पहन के आप लोगों का कोई इन्फेक्शन रहता है, तो यू कैन यूज़ दैट मतलब दैट पाउडर एंटी फंगल एंटी बैक्टीरियल इन्फेक्शन फॉर रिमूविंग इन्फेक्शन. आप लोग फॉर फुट के लिए शूज़ में वो यूज़ कर सकते हो, या तो फिर घरेलू जो नुस्खा होता है दैट आई कैन शेयर विथ यू पीपल. हम ऑलवेज मेरे शूज में कैम्फोर का जो टैबलेट्स आता है वो वाला यूज करते हैं, एंड नैप्थॉल. नैप्थॉल क्या होता है, बाहर का जो भी जर्म्स बैक्टीरिया है उससे प्रोटेक्ट करता है, स्वेटिंग का जो स्मेल होता है वो भी रिमूव कर देता है, और अगर आप कैम्फोर भी यूज करते हो तो उससे अपने जो स्किन का टेक्स्चर है वो हार्मफुल नहीं होता है. तो आप लोग कभी ट्राई करके देख लेना. तो इसके साथ साथ हम आप लोगों के साथ दिखाना चाहेंगे लव एंड ब्यूटी का. हम एक इन्फ्लुएंसर से मोटिवेटेड होकर ये वाला उठाए, लव एंड ब्यूटी का. ब्यूटी मतलब इसका पूरा नेम है लव ब्यूटी एंड प्लानेट का. ये ऑनियन ब्लैक सीड ऑयल जो आपका हेयर फॉल कंट्रोल करता है, ये वाला 200 ml का, ये हम अमेजोन से भी मतलब हम उठाए एक कंटेनर, तो वो हम डिस्क्रिप्शन में शेयर कर देंगे अमेजोन वाला लिंक, तो आप लोग उधर से जाके ये कलेक्ट कर सकते हो. सो दिस इज माई, एंड इसके साथ साथ आप लोगों को दिखाएंगे ये देखिए 98% इसमें दे आर क्लेमिंग, दैट कंपनी क्लेमिंग 98% लेस हेयर फॉल, बूस्ट हेयर ग्रोथ, और नो पैराविन है इसमें, आर्टिफिशियल कोई कलर नहीं है, और ये केस किंग का है, स्कल्फ एंड हेयर मेडिसिन बोल के आ रहा है, ऑर्गेनिक ऑनियन शैम्पू. सो ये हम इतना बड़ा वाला कंटेनर उठाए थे, अमेजन का लिंक आप लोगों के साथ शेयर कर देंगे. एकदम से मेरा जो हेयर फॉल था बहुत ही रिड्यूस हो चुका था, बट आफ्टर दैट इसका आपका जो प्राइस था 749 था इसका प्राइस. तो आप लोग ये ट्राई करके देख सकते हो, मेरा एकदम से हेयर फॉल रुक गया था. और जो मार्केट में आप लोगों का ऑनियन बेस वाला जो शैम्पू रहता है उसमें क्या होता है, आपका एक मतलब ज़्यादा उसमें फोमिंग नहीं होता है हेयर में. जो आप शैम्पू डालते हो, हम ऑलवेज यूजिंग इनसाइड द स्कैल्फ, नॉट यूजिंग द लेंथ पोजीशन, तो इसमें फ्रिजीनेस अगर ना आए तो इसके लिए हम इनसाइड द स्कैल्फ में यूज़ कर लेते हैं. और उसके साथ साथ माय वन एंड ओनली फेवरेट दैट लॉरियल, दिस सीरम अमेजिंग. एंड इसके साथ साथ हम दिखाना चाहेंगे लास्ट 6 months आई हैव बिन यूजिंग दिस बॉडी विश का ये वाला हेयर जो टॉनिक है वो हम यूज़ करते हैं. आप लोग रात में यूज़ कर सकते हो, एट द नाइट टाइम यू कैन यूज़, ऑल दो यू कैन यूज़ डे टाइम. हम तो हमेशा ही आफ्टर गिविंग दैट शैम्पू and all I am going to use this, it's given the amazing effect. So this is also hair care. And aur kuch baki reh gaya kya skin care ya hair care mein? Okay guys, another more important things, this is the Dove hair mask. ये हम अभी यूज़ कर रहे हैं. आई हैव बिन यूजिंग दिस इज लास्ट 6 months. ये भी कुछ इन्फ्लुएंसर का मतलब वीडियो देख के आई वॉज इन्फ्लुएंस्ड बाई दैट. सो हेयर मास्क डव का अमेजिंग गाइज, इंटरनेशनली भी सब कोई डव का हेयर मास्क यूज़ कर लेता है, तो आप लोग लाइफ में एक बार जरूर ट्राई कीजिए. बाय द वे, दिस ऑल प्रोडक्ट आई एम गोइंग मींस शेयरिंग विथ यू पीपल, दिस इज नॉट एनी पेड प्रमोशन, क्योंकि अभी तक मुझे उस लेवल का नहीं मिला, ऑल दो आई एम यूजिंग, सो कीपिंग माई सेल्फ
healthy and wealthy and making that fit. And along with this, don't forget to use this kind of certain things. Ye summer or monsoon mein aapka, if you're going to make your makeup, ye specially hum apne liye aur mere son ke liye laye. Isme aapka ye matlab squeezing aapka ye bhi hai, ye bottle bhi hai. I may show you guys. Oh my god. What's this? It's a pump tube with small container. You can put the rose water and any toner and ample over your face. So how it is, let me know in your comment section. Just see. My hair are blowing. So isse aap logo ko pata chal raha hai ki kitna hawa deta hai. So it's amazing. So aap log zarur aisa kuch matlab ek arrangement rakh lena during the monsoon and summer season. So yeah, और मेरे पास और भी मतलब कलेक्शन है. ये आपका ब्लशन और मतलब जो है आई शेडो और ब्लशन का पूरा कलेक्शन. ये अगर आप लोग बोलोगे तो हम जरूर एक दिन शेयर करेंगे. ये हम लेके बैठे ही थे ड्यूरिंग द समर एंड मॉनसून. बाय द वे आप लोगों के साथ एक चीज शेयर करेंगे, मेबलाइन का जो फिटमी का ये वाला ब्लशन है 569 रुपीज का है. जरूर आप लोग इसको ट्राई करके देखना. ये दिन में, आफ्टरनून में, नाइट में हमेशा ये चल जाएगा, मतलब नो मेकअप लुक के साथ. सो जरूर इसको ट्राई करके देखना. इसका टेक्सचर आप लोगों को दिखा रहे हैं Maybelline का. इंटरनेशनली दे हैव कंट्रीब्यूट, मीन्स इसका प्राइस आता है $7. सो $7 का आता है या फिर £7 कुछ होगा. लेकिन ये इंडिया में 569 का आ रहा है. दिस इज, देखिए इसका कलर टेक्सचर देखिए, बहुत ही अमेजिंग है. सो इसका टेक्सचर हम दिखा रहे हैं. जस्ट फिंगर पे लीजिए दिस वन और एकदम नो मेकअप लुक आएगा और एक शिमरी लुक आएगा. देखिए एक शिमरी लुक आ रहा है और एक शिमरी लुक आ रहा है और एक नो मेकअप लुक आ रहा है. तो कैसा लगा जरूर बताइएगा ये वाला. सो और इसके साथ साथ VLCC का अल्पाइन मेन टी ट्री ऑयल, ये अभी हम हाल ही में ये वाला फेस वॉश यूज कर रहे हैं. बहुत ही अमेजिंग है, एक ठंडा सा मतलब एक फीलिंग दे रहा है. तो ये भी आप लोग यूज कर सकते हो. ये पर मिलीग्राम आपका आ रहा है 1.43 करके और इसका जो प्राइस है 250 करके आ रहा है. अच्छा सा कंटेनर है, मतलब बहुत ज़्यादा मतलब क्वांटिटी जो है वो चल जाएगा मानसून सीजन में, चल जाएगा बिफोर विंटर आई थिंक. सो ये खत्म हो जाएगा. सो यू कैन यूज़ दिस एंड डोंट फॉरगेट टू यूज़ दिस. दिस इज माई ऑल टाइम फेवरेट जॉनसन. ये आपका बॉडी ऑयल और हेयर ऑयल आप लोग यूज़ कर सकते हो मानसून में. वेरी लाइट गिवन इफेक्ट. हम इसको यूज़ करते हैं आफ्टर मतलब जो मेकअप बहुत ज़्यादा कर लेते हैं तो उसमें मेकअप आपको उठाना पड़ता है, तो उस टाइम हम ये यूज़ कर लेते हैं. बहुत ही अच्छा सा ये मेकअप उठा रिमूव के लिए ये काम करता है. वैसे आई हैव माई लैक्मी मेकअप रिमूवर ऑयल क्लिनजिंग, बट उसको उससे ज़्यादा मुझे लगता है कि ये यूज़ कर लेते हैं तो एकदम से. और ये हार्मफुल नहीं है जस्ट बिकॉज ये जॉनसन बेबी का है. तो फॉर दैट, तो मेकअप रिमूवर के लिए मेरे पास लैक्मी का है, लैक्मी ऑयल क्लिनजिंग, लॉरियल का, सॉरी ये लॉरियल का, ये ऑयल क्लिनजिंग लिप एंड आईज मेकअप रिमूवर है. ये आपका लॉरियल पैरिस का है, बहुत ही अच्छा है ये. तो ये बस इतना तक बच गया, इसका मतलब ऑयल बेस है. तो अभी हम जॉनसन का यूज़ कर लेते. तो कैसा लगा मेरा आज का ये वाला सेशन, ये पूरा रिव्यू का सेशन, आप लोग जरूर कमेंट करके बताइए. आई नो माई बैकग्राउंड गिवन लिटिल बिट ऑफ बोरिंग लुक, बट ऑल दो माई स्किन इज ग्लोइंग एंड आई एम लुकिंग अमेज. सो आप लोगों को कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताइएगा. सो दैट्स इट फॉर माई स्किन केयर एंड बॉडी केयर दैट मॉनसून सीजन. ऑल द टिप्स आप लोगों के साथ हम शेयर कर लिए. आई होप दिस हेल्प यू गाइज फॉर कीप योर हेल्दी एंड ग्लोइंग स्किन डिस्पाइट दिस ह्यूमिडिटी. एंड आई थिंक आई होप यू कैन फाइंड सम यूजफुल. एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग. बाय द वे डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल एंड प्लीज लाइक शेयर एंड कमेंट फॉर मोर ब्यूटी टिप्स. एंड थैंक यू, सी यू नेक्स्ट, बाय ऑल.